अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? मैं भी अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ। आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ पिज़्ज़ा की रेसिपी, जो इंशाल्लाह उम्मीद है आपको अच्छी लगेगी। तो सबसे पहले ऑयल मैंने ऊपर रख दी है और अभी इसमें ऐड करेंगे चिकन। पिज़्ज़ा आज मुझे लार्ज साइज का बनाने, तो इसलिए चिकन भी थोड़ा ज़्यादा ही ऐड कर रही हूँ। चिकन बोनलेस है और इसके मैंने छोटे छोटे पीसेस काट लिए थे। तो सबसे पहले चिकन मैंने ऐड कर दी है और इसको अच्छे से एक दफ़ा मिक्स कर लेते हैं। 2 से 3 मिनट के लिए इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। चिकन के पीसेस मैंने ज़्यादा छोटे छोटे नहीं किए थे, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। वन टीस्पून मैंने इसमें ऐड किया अदरक लहसुन का पेस्ट। आप इसमें अदरक लहसुन का पाउडर वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट जो है वो यूज़ किया है। 1 टीस्पून मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और अभी इसको अच्छे से हमें भूनना है। अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है और अभी इसको ऊपर से कवर करके रखेंगे तकरीबन 5 से 7 मिनट के लिए। तो 5 मिनट हो गए हैं। तो चिकन जो है वो अच्छे से बन गया है। अभी इसमें ऐड करेंगे टिक्का मसाला 2 टीस्पून और 1 टीस्पून मैंने इसमें ऐड किया है नमक। नमक और टिक्का मसाला ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि सारे मसाले जो हैं वो अच्छे से चिकन में ऐड हो जाए। तो अब इसको 2 से 3 मिनट के लिए और अच्छे से भून लेंगे। चिकन हमारा अच्छे से रेडी हो गया है। ये आप देख सकते हैं चिकन जो है वो अच्छे से रेडी हो गया है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक बड़े साइज का प्याज और एक बड़े साइज की शिमला मिर्च, इसके मैंने छोटे छोटे पीसेस काट लिए थे। अगर आप शिमला मिर्च और प्याज स्किप भी करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मैंने आज इसमें शिमला मिर्च और प्याज जो है वो डाला है। इसके अलावा भी आप कोई सी भी वेजिटेबल जो आपको अच्छी लगती है आप वो भी डाल सकते हैं। तो बस 1 से 2 मिनट के लिए इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि जो इसका कच्चा कच्चा फ्लेवर होता है सब्जी का वो खत्म हो जाए। शिमला मिर्च तो ऑलरेडी हर पिज्जा में ही डलती है। बस 1 से 2 मिनट के लिए इसको भून लेंगे, ताकि ये हमारी सारी चीजें जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। बस 1 से 2 मिनट जो है वो इसको ऊपर से कवर करके रखेंगे, ताकि सब्जी जो है वो बस थोड़ी सी पक जाए हमारी। चिकन भी हमारा ऑलरेडी गल चुका है, शिमला मिर्च और प्याज भी हमारे अच्छे से हो गए हैं। तो अभी बस चूल्हा जो है वो मैं बंद कर दूंगी और इसका वेट करेंगे कि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। चूल्हा मैंने ऑफ कर दिए और बस वेट करते हैं कि 1 से 2 मिनट में ये ठंडा हो जाए। और प्लीज चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और ये आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अभी नेक्स्ट हम पिज़्ज़ा की जो बेस है उसको 1 मिनट के लिए मैं तवे पे मैं बना लूंगी इसको दोनों तरफ से, बस 1 से 2 मिनट के लिए, ताकि ये जो इसका कच्चा फ्लेवर होता है वो भी खत्म हो जाए। क्योंकि आज ये हमें ओवन में नहीं बनाना, आज पिज़्ज़ा हम माइक्रोवेव में बनाएंगे।
पिज़्ज़ा बेस जो है ये मैंने पहले से ही बना के रखी हुई थी, तो इसकी भी रेसिपी जो है वो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। बस 1 मिनट के लिए दोनों तरफ से हम इसको बना लेंगे। काफ़ी तरीके से आप पिज़्ज़ा जो है वो बना सकते हैं, तवे के ऊपर भी आप बना सकते हैं। तो अभी इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ पिज़्ज़ा सॉस। पिज़्ज़ा सॉस इस पे लगाएंगे और अच्छे से उसको फैला देंगे। पिज़्ज़ा सॉस आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, मैंने इसमें इतना ज़्यादा नहीं डाला क्योंकि ये बच्चों ने खाना था। और अभी इसके ऊपर डालेंगे जो पिज़्ज़ा की हमने टॉपिंग रेडी की थी, अभी वो डालेंगे। इसके अलावा भी आप ग्रीन अनियन जो है वो भी डाल सकते हैं, और कैरेट जो है आप वो भी डाल सकते हैं। जो भी चीज़ आपको पसंद हो, आपके बच्चों को पसंद हो, आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन मैंने सिर्फ शिमला मिर्च, चिकन और प्याज ही डाला है, आप अपनी मर्जी से कुछ भी डाल सकते हैं। बाहर से लाने से बेस्ट है कि आप घर में ही बनाएं, बच्चों को दें, ये आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी डाल सकते हैं। टॉपिंग हमने जितनी भी रेडी की थी मैंने सारी जो है वो ऊपर डाल दी है, और अच्छे से इसको फैला देंगे। और अभी इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ मोज़रेला चीज। चीज जितना ज्यादा आप डालेंगे पिज्जा उतना ही अच्छा बनेगा। तो चीज को मैंने ग्रेट कर लिया था, तो अभी इसके ऊपर मैं वो ऐड कर रही हूँ। चीज को अच्छे से फैला देंगे पूरे पिज्जा के ऊपर। और आज हम इसको माइक्रोवेव में बनाएंगे, ओवन में नहीं। चीज मैंने अच्छे से ऊपर डाल दी है, तो अभी हम इसको रखेंगे माइक्रोवेव में। तकरीबन 5 मिनट का टाइम हम लगाएंगे, और 5 मिनट में ये बहुत अच्छे से पिज्जा जो है वो हमारा रेडी हो जाएगा, चीज हमारी मेल्ट हो जाएगी। टाइम जो है वो मैंने 5 मिनट का ही लगाना है, और आपको दिखाती हूँ कि टाइम जो है वो 5 मिनट का ही लगाएंगे। तो अभी 5 मिनट वेट करेंगे। 5 मिनट हो गए हैं।